हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल दैट इज़ रैंडम रायताज। आज के व्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये जो सुबह मॉर्निंग सीन है इतना ब्यूटीफुल जो दिख रहा है ये बाद में आपको नहीं दिखेगा, क्योंकि आज के व्लॉग में हम लोग करने वाले हैं साफ़ सफाई घर की। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम लोगों ने बिखेर लिया बहुत सारा सामान, जैसे कि सारे हॉल में, बाहर, सारी जगह पर कपड़े, बैग, सब कुछ ऊपर नीचे पड़ा हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हो ये दूसरा कमरा है, भाभी जी लगे हुए हैं, मम्मी बैठी हुई है, पोहा खा रही है, तो मैं भी जा रही हूँ मम्मी के पास में पोहा खाने के लिए। आप भी खा लो गाइस। तो ये मैंने और मम्मी ने दोनों जने ने पोहा खा लिया है। उसके साथ ही पोहा खाने के बाद मैं उठ के चल जाती हूँ बाहर वापस देखने के लिए, कुछ और सामान वगैरह जचाने के लिए। और मम्मी और भाभी भी लगी हुई हैं, दोनों जनी सब कुछ साफ सफाई कर रहे हैं। ये कूलर लेके आए थे थोड़े दिन पहले, तो उसका ये पुट्ठा पड़ा हुआ है, उसको भी साइड में रख रहे थे। वापस से ये सारे सामान को जचाए जा रहे हैं हम लोग, क्योंकि बहुत ज़्यादा फैला हुआ था। ये हमारा कमरा है, इसमें भी हमने देखा करके कि छिपकली घुस गई थी, तो उसके चक्कर में ये सारा कुछ साफ़ करना पड़ रहा है। तो अब इन सबको जचाना है, अच्छी तरह से रखना है। उसके बाद हम लोगों ने कर लिया सब साफ़ सफाई। और अब जो बारी है आपको पूरा बिफ़ोर और आफ्टर वाला सीन दिखाने की। तो जैसे आप देख सकते हो बिफ़ोर में इतना गंदा हो रहा था हमारा घर, और अब आफ्टर वाले सीन में मम्मी जी भाभी जी दोनों लगी हुई हैं खाना बनाने के लिए, क्योंकि हम लोगों को बच चुके हैं साफ़ सफाई करते करते 2 बज चुके हैं। और इसके बाद में हमें सबको लग चुकी है भूख खतरनाक वाली। और उसके साथ ही ये सारे कमरे हम लोगों ने सुबह लगे थे जचाने के लिए, लास्ट में एंड तक हम लोगों ने इसको पूरा अच्छी तरह से कर ही लिया प्रिपेयर। बाकी सब तो ठीक है, लेकिन ये थोड़ी दीवार जो है वो अच्छी नहीं लग रही, उसको भी करेंगे थोड़े दिनों में सही। बाकी आप देख सकते हैं पूरे कमरों को जितने भी थे उनको एकदम चकाचौंध करके चमका दिया है मैंने, मम्मी ने और भाभी जी ने, तीनों ने मिलकर। हम लोगों ने गाना सुनते सुनते सारे काम किए बढ़िया से अच्छी तरीके से में, और उसके साथ ही टाइम पास भी कर लिया, बातें कर ली। और जब देखा घड़ी में तो बज रहे थे ढाई बजने आ गए थे, और हमें खाना भी खाना था, इसलिए मम्मी और भाभी दोनों लगे हुए थे फटाफट खाना बनाने के लिए। साथ में ही देखा तो इधर दूसरे कमरे भी देख सकते हो आप, इसको भी एकदम चकाचौंध कर दिया, फिर अब करना है हमें लोगों को आराम। इसी के अंदर मैं और मम्मी रहते हैं। और फिर देख सकते हो आप पूरा इतना अच्छा इसको मैंने किया है, अच्छी तरह से नहला दिया हो, जैसे कि कोई सी रूम को नहला वहला दिया है। फिर बाहर निकल के ये हमारी सीढ़ियाँ हैं, सीढ़ियों के ऊपर भी थोड़ा बहुत साफ़ सफाई कर दी थी। यहाँ पर लेट बात है, इनको तो क्या ही देखोगे, इसलिए चलो आगे चलते हैं। और उसके बाद में ये पूरा जो है अच्छी तरह से देखो क्या सीन लग रहा है एकदम, मतलब इसे अपन जब हेयर वॉश कर लेते हैं गर्ल्स तब कैसे लगता है उनको, वैसे ये घर को भी लग रहा है एकदम हल्का महसूस कर रहा है साफ़ सफाई करने के बाद। और उसके साथ ही सारे चेयर्स वगैरह हमने वापस लगा दिए, हमारा मंदिर। और उसके साथ ही ये देखो पूरा आगे से लेकर पीछे तक जाओगे एकदम मस्त, देखना कितना ब्यूटीफुल लग रहा है हमारा घर, पूरा देखो एंड तक कितना मस्त लग रहा है। उसके साथ ही फिर अब क्या बढ़िया सीन लग रहा है। उसके बाद ही खाना बन चुका था, तो मैं और भाभी दोनों जनी बैठ गई थी खाना खाने के लिए। मम्मी ने बनाए थे आज मूली की सब्जी, और राजस्थानी है तो हमें प्याज तो चाहिए ही रहते हैं। उसके साथ ही प्याज, दही और मूली की सब्जी लेकर स्टार्ट कर दिया था मैंने और भाभी ने खाना। मम्मी गरम गरम रोटियां दे रही थी खाने के लिए। उसके खाने के साथ ही अब करने लग गए थोड़ी देर बैठ के आराम। बैठ के तो क्या ही सो के आराम करेंगे, और मस्त। तो मैं और मम्मी दोनों जनी यहीं पर थे, भाभी अपने कमरे में थी और कर रहे थे आराम। इतने देर में ही देखा तो छत पर मौसम हो चुका था बारिश वाला, खतरनाक वाला ही। तो मम्मी ने बोला आजा छत पे, दिखा हुआ मौसम हो रहा है बारिश वाला। और इतने देर में मैं पहुंची छत पर, उतने देर में बारिश स्टार्ट हो चुकी थी थोड़ी, लेकिन जो मौसम था वो एकदम खतरनाक लग रहा था, हवाएं चल रही थी तेज जोर से। उतनी देर में ही बारिश स्टार्ट हो गई। फिर नीचे आई तो देखा इधर भी पेड़ जोर जोर से हिल रहे हैं, यहाँ वहाँ जा रहे। ये हमारा बील का पेड़ है, जिस पे से रोज़ मैं आपको वीडियो में दिखाती हूँ, जैसे कि बील जो है हम लोग बना के जूस उसका पीते हैं। और ये देखो बारिश के झोंके जोर जोर से उड़ रहे हैं यहाँ वहाँ सारी चीज़ें, बील का पेड़ और ये बारिश का मौसम। हम क्या है ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर बील का पेड़ है तो जूस बना के रोज़ पीते हैं। और ये देख सकते हो आप इतना बढ़िया मौसम हो गया था, थोड़ी देर में ही बरसात हो जाती है। दूसरे एंगल से हमारा 2 गेट है, एक मेन गेट है, उसका पीछे वाला डोर भी है। जैसे कि पहले देखना स्टार्टिंग में लाइट बात दिखाया था वहाँ से, और फिर वहाँ से देखने के बाद मैंने, मम्मी ने, भाभी ने
तीनों ने मस्त में कोल्ड ड्रिंक पीने का लुत्फ़ उठाया। मैं मम्मी तीनों जनी पीने लग गया। उसके साथ ही हम लोगों को चाहिए रहता है कुछ खाने के लिए, तो फिर कुरकुरे लेकर बैठ गए थे टेढ़े मेढ़े। और जब इसको ठंडे के साथ में खाते हैं तो मज़ा ही आ जाता है, तो उसको भी खाया, पेट भर लिया थोड़ी देर शाम को। फिर मैं और भाई भी चले गए थोड़ी सी बाहर घूमने के लिए, क्योंकि मुझे लग रही थी भूख, कुछ और भी खाना था। तो पहले तो थोड़ी बहुत चलना पड़ता है, थोड़ा सी दूर पे एक पुचके वाले की दुकान है, तो देखा चलो वहीं पर चल के कुछ ना कुछ खाया जाए। खा लिए पुचके। वापस से मैं और भाभी आ गए थे रिटर्न घर की तरफ। फिर घर के अंदर घुस चुकी हूँ मैं। जैसे शाम होने लगती है फिर मैं चली जाती हूँ छत के ऊपर घूमने के लिए। बढ़िया थोड़ी देर टहलती हूँ, आसमान देखती हूँ, उसके साथ ही मून जो रहता है वो भी बहुत ब्यूटीफुल दिखता है, देखो एकदम ब्राइट ब्राइट सा। फिर आ जाते हैं हम लोग नीचे। आज खाने में खाया फिर छोले की सब्जी और चावल और पराठे। और आज के व्लॉग में इतना ही। थैंक यू।